अगली बार छींक रोकने से पहले ये वीडियो जरूर देख लेना। दरअसल जब हमें छींक आती है तो उससे जस्ट पहले हमारी छाती और सिर में बहुत ज़्यादा प्रेशर बढ़ जाता है ताकि हमारी नाक में मौजूद डस्ट पार्टिकल्स इस प्रेशर के साथ बाहर निकल जाएं। लेकिन अगर आप छींक रोकने की कोशिश करते हैं तो ये बढ़ा हुआ प्रेशर अंदर ही रह जाता है, जिससे कभी कभार छोटी मोटी परेशानी जैसे कान के पर्दे फटना, गले में छेद, फेफड़े कोलैप्स होना, आँख और नाक की नसें फटना वगैरह हो सकती है। इसलिए कभी छींक नहीं रोकनी चाहिए, बल्कि आने के बाद कहना चाहिए राम राम भी सारे